बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शेख असद इश्तियाक है और मैं तहसील कोटा ज़िला रावलपिंडी से आ रहा हूँ। CPT क्लिनिक मैं तकरीबन पिछले 2-3 साल से फ़ॉलो कर रहा हूँ और प्रॉब्लम मुझे शायटिका डिस्क बल्ज तकरीबन 8 साल से था। मैं फ़ुटबॉल खेलते हुए गिरा था जिसकी वजह से मुझे ये पेन हुआ था और स्पेशली मैं CPT और कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट इसलिए रिकमेंड करता हूँ कि ये मेडिसिन फ्री और नॉन ऑपरेटेड जो है वे ऑफ ट्रीटमेंट है और मोस्ट प्रॉब्ली मोस्ट इफेक्टिव भी है। मैंने 2 दिन तकरीबन CPT क्लिनिक रावलपिंडी से अपना ट्रीटमेंट कराया। 6 सेशंस हुए हैं तकरीबन मेरे और मैं अल्हम्दुलिल्लाह 80% बेहतर फील कर रहा हूँ। जो स्टिफनेस थी वो ईजीनेस में शिफ्ट हो चुकी है। बाकी कुछ प्रोसीजर्स और कुछ एक्सरसाइजेस CPT क्लिनिक्स वाले ने मुझे रिकमेंड किए हैं। इंशाल्लाह मैं उसको गो थ्रू करूँगा। थैंक यू सो मच।